सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्प पर। आज के वीडियो में बात करने वाले वीवो V40 के फ़ोन में वॉल्यूम प्रॉब्लम सोल्व कैसे करें। जैसे आवाज़ बढ़ाना चाहते हो या कम करना चाहते हो तो कैसे करोगे, इस वीडियो में लाइक करके बताएंगे, पूरी जानकारी बताएंगे, कंप्लीट जानकारी। अगर हमारी वीडियो यूजफुल लगे तो लाइक कीजिए। सेटिंग को ओपन करना, आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो होता है। ऊपर की तरफ स्क्रॉल डाउन करना, यहाँ पर देखने को मिलेगा साउंड एंड वॉल्यूम का ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना। इस पर जैसे क्लिक करते तो नीचे देखने को मिलता है ऑटो वाला, यहाँ पे नीचे इसको वाला ऑप्शन ऑन कर देना। जैसे गाइस इसको ऑन कर देते हो, अब वॉल्यूम बटन से यहाँ से आवाज़ बढ़ाते हो तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारे में 100% बढ़ रहा है। अगर ये बंद रहेगा तो 100% बढ़ेगा। अगर इसको ऑन करके बढ़ाते हो तो यहाँ पे 150% दिखा रहा है कि हमारे में 150% वॉल्यूम बढ़ेगा। इसके बाद गाइस यहाँ पे 4 प्रकार के वॉल्यूम है, जो भी आपको यहाँ से बढ़ाना चाहते हो तो यहाँ से भी बढ़ा सकते हो। अगर हमारी वीडियो यूजफुल लगे लाइक